आज हमारे घर में काफी स्पेशल लोग आए हुए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा स्पेशल डिश बनाई जाए। हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो शाम को जब चाय पी के हम लोग उठे तो एक फोन आया, तो उस पर पता चला कि आज हमारी नंद आ रही है और बच्चों की पुप्पी आ रही है। बच्चे तो बड़े खुश हो गए थे क्योंकि उनके साथ जो उनके फ्रेंड आने वाले थे। देन उसके बाद मैं सोच में पड़ गई कि आखिर खाने में क्या पकेगा। तो मैंने फुप्पी जैसे ही किया है तो मैंने बच्चों से पूछा कि क्या पका ले, बिरयानी या सालन। तो बच्चों ने दोनों के लिए ही मना कर दिया। तो फिर मैंने सोचा फिर क्या बना, तो बोले बच्चे फरमाइश करी ना कि बटर पनीर बना लो। तो मैंने सोचा बटर पनीर बनाने से अच्छा क्यों ना बटर चिकन बना। वैसे मुझे भी अच्छा बनाना आता था, लेकिन मैं कुछ दिन के बाद डिश बनाना भूल जाती हूँ। तो मैंने इसको सोचा कि क्यों ना मैं अब भूलो से बोलूँ कि वही बना ले डिश अच्छी, क्योंकि उनके हाथ का भी बटर चिकन अच्छा लगता है और बच्चों को भी पसंद है। तो मैंने उन्हीं से कहा आप ही बनाइए। फिर मैंने जल्दी जल्दी सारा सामान मंगाया, उसको सब तैयारी करके दिया। और बर्तन की क्या ही मैं बताऊं, इतने ज्यादा बर्तन बार बार निकल लेते हैं, तो मैं बार बार धोती हुई जा रही थी क्योंकि सारा काम मुझे को करना पड़ेगा। अगर थोड़ा थोड़ा काम कर लो तो सुकून देता है। बाकी ये इस बात की खुशी जरूर थी कि चलो खाना तो कोई और बना रहा है, छोटे मोटे काम मुझे ही करना है। तो मैंने सोचा क्यों ना बच्चों के लिए काफी काफी टाइम के बाद आते हैं, तो मैंने बच्चों के लिए मंगा लिया पिज्जा। तो बच्चों ने सब एंजॉय से खाया। और कल कोल्ड ड्रिंक के बाद पीने के बाद उनकी भी खांसी आने लगी। अच्छी बात नहीं है, लेकिन फिर इसके बाद सलाद वगैरह काटे और सब लोग थे, बहुत अच्छा लग रहा था, हंसी मजाक भी हो रही थी। तो फाइनली टाइम आ गया सबके खाना खाने के। तो यहाँ सारे लोग आदमी लोग खाना ना खा रहे थे और बच्चे इतना ज्यादा एंजॉय कर रहे थे कि मैं आपको क्या ही बताऊं। और किचन तक को नहीं छोड़ रहे थे खेलने के लिए। तो मैं जल्दी जल्दी सारा काम निपटाने के बाद सबने खाना पीना खाया। थोड़ी सी वीडियो नहीं बना पाई और सब लोग को अल्लाह हाफिज करते हुए मैं किचन की तरफ आई। और मैंने किचन को जैसे ही देखा मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। भाई इतना ज्यादा फिर से फैलावा हो गया। तो मैंने सोचा क्यों ना चुटकियों में काम करके दिखाया जाए। तो मैंने जल्दी से किचन का सारा काम करा। फिर आप देखो कितनी जल्दी मैंने सारा काम कर लिया। अब मैं जा रही हूँ खाना खाऊंगी, बिग बॉस देखूंगी, एंजॉय करूंगी। कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। टाटा।